अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। काफ़ी दिनों बाद आप लोगों से मुलाकात हो रही है। वैसे तो छोटी मोटी अपडेट्स आती रहती हैं हमारे चैनल पे, लेकिन व्लॉग नहीं आया, जिसके लिए हम माज़रत ख़्वाह हैं। तो आइए ज़रा चेक करते हैं बकरियों को। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये एक थोड़ी सी जो है ना बकरी, इसको लगे हुए हैं लूज़। तो ये आज दवाई दी है डॉक्टर साहब ने इसको, और ये है अभी गब्बन। वाइट वाइट कुछ पीछे से, बाकी ये माल है जी। ये देखें जी, अभी ये ऑयल लगा के इनको वंडा दिया गया। ये शेरू है जी माशाल्लाह, एंड द रेस्ट आर हेयर। माशाल्लाह। तो उस तरफ देखते हैं ज़रा क्या सिचुएशन है। इनको भी अभी डाला है वंडा। ये वाले आई थिंक लगता है फुल ही है। ये देखें जी माशाल्लाह। खा रहे हैं जी। और ये सुल्तान साहब हैं जी माशाल्लाह। ये हैं जी बकरियां हमारी। मैंने कहा आप लोगों से ज़रा शेयरिंग करें। बाकी डू लाइक एंड सब्सक्राइब टू अवर यूट्यूब चैनल। थैंक यू वेरी मच। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।